ओए ये क्या एक्सीडेंट हो गया। इस इंजन ने आके इस मालगाड़ी में ठोक दी। हाँ, पुलिस वालों को तो इस चीज की खबर भी नहीं होगी। एक काम करता हूँ, मैं फटाफट से जाके पुलिस वालों को बता आता हूँ, फिर मेरे को मेडल मिलेगा सरकार की तरफ से, फुल पैसा। ओए ये क्या, ये गाय तो बिल्कुल ट्रेन के आगे खड़ी है। अगर ड्राइवर ने थोड़ी सी भी ट्रेन चला दी है तो कुचली जाएगी। मुझे कुछ करना होगा। ओए ये गाय भी इसकी तरफ भागी जा रही है, मेरे को लग रहा है ये इसकी माँ है। यार ऐसे तो ये बच्चा अपनी माँ के सामने को चला जाएगा, ये तो मैं बिल्कुल नहीं देख सकता। मेरे को ही कुछ करना होगा, एक काम करता हूँ जाके बचाता हूँ। चलो फाइनली मैंने इस गाय की जान बचा ली। इसी बात पे सब्सक्राइब तो कर लो।